नमस्कार दोस्तों, वीकेंड मोटिवेशनल क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा, ये सेशन टीचर्स डे स्पेशल रश्मि रथी में आज हम पढ़ेंगे कि भाई मित्र कैसा होना चाहिए। कर्ण को दानवीर क्यों कहा गया? कृष्ण और कर्ण के संवाद के ऊपर ये आपका रश्मि रथी टीचर्स डे स्पेशल। इसका जो पीछे का बैकग्राउंड है वो बहुत सिंपल है। भगवान हस्तिनापुर गए थे और दुर्योधन से कहते हैं कि हर एक पांडव को एक एक गांव दे दो। तो दुर्योधन वो भी दे ना सका, सामान की आशीष ले ना सका, उल्टा असाध्य को साधने चला। भगवान को पिट होकर जब वहां से निकलने लगे, उन्हें रास्ते में कर्ण मिलते और कर्ण को अपने रथ पर बिठाकर भगवान उन्हें ये बताते हैं कि कर्ण तुम तो कुंती पुत्र हो, तुम तो कौनते हो, सबसे श्रेष्ठ हो, सबसे ज्येष्ठ हो पांडवों। तुम ही एकमात्र विश्वास हो दुर्योधन की। अगर तुम पांडवों की तरफ से लड़ोगे तो तुम तो सबसे बड़े पांडव हो भी, तब ये महासंग्राम टल सकता है, तब ये युद्ध रुक सकता है। तब क्या कहते हैं कर्ण, वो वैभव जो उनके वो भगवान खुद दे रहे हैं, वैभव वो कैसे ठुकरा देते हैं, कैसे उनकी बात को मना कर देते हैं, वो बहुत ही अच्छे शब्दों में लिखा है रामधारी दिनकर जी ने। उसका पहला हिस्सा मैं आज लेकर आ रहा हूँ, उसका दूसरा हिस्सा फिर जल्दी ही लेकर आ रहा हूँ। अगर आप नए हैं चैनल को जरूर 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 सब्सक्राइब कर लीजिए। तभी से आइए सुनते हैं रश्मि रथी का कृष्ण और कर्ण का ये संवाद। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले। सामने कर्ण सुचाया सा, आ मिला चकत भर माया सा। बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, रथ चला परस्पर बात चली। चम दम की तेरी खाट चली। शीतल हो हरि निगाह, हाय अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनुष धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, चाहिए उसे बस रण केवल। सारी धरती की मरण केवल। है वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु थी बड़ी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, मती गई मूर की मरी। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तपत धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्शन विषण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, है एक बात यदि तू माने। तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। बात तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल पर ही है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग ना उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्षी का प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शर छाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने हो तत्पर। माँ का स्नेह पाया ना कभी, सामने सत्य आया ना कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे। दूसरे भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तने ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समुद्र उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद प्राण भीम पहनाएगा, धर्मचिप चंवर दुलाएगा। पहरे पर 5 पवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उतरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएंगे। आह क्या दृश्य दुर्लभ होगा, आनंद चमत्कृत जब होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। कोई मन को जब पाएगी, कुंती पूरी न समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, पुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई कहीं दुख में ना होगा। जब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा स्वभाव मनाएंगे।
कुरुरात समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुन कर कण अधीर हुआ, क्षण एक तनि गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी ये माया है जो कुछ आपने बताया है, दिन मणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ ग्लानि बता। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ उनमें यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल, जिस निज तन से जो शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है अथवा जीवन दफनाती। देवती मास दस तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको पेट कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। है कृष्ण आप चुप ही रहिए, हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ कहिए, सुनना ना चाहते तनिक श्रवण। फिर जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नहीं नारी कुल पाली थी, सर्पणी परम विकराली थी, पत्थर समान उसका हृदय, सुत में समाज बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पैर भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने, वह तो यशस्वनी बनी रही, सबकी भौं मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपनेता, कन्या वह रही अपनेता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोद से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था वह शूद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था, सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा, छिप कर भी तो सुध ना ले न सकी, छाया आंचल की दे न सकी। पांच तरह फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली, कुंती गौरव में दूर रही, मुझ पतित पुज से दूर रही, क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर, नारियां सदा हो जाती हैं, बुझड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, ताज मुझे दूर हट खड़ी रही, कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही, वह पाप अब भी है मुझ में, वह शाप अब भी है मुझ में, क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काटना खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पूर्ण चरित्र हुआ, कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सो क्या पांडव की जय, यह अभिनंदन नूतन क्या है केशव, ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी, पर ऐसा भी था एक समय जब ये समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यन सदा बरसाता था। उस समय कुयंक लगा करके, आंचल में के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर, राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वो तजूं किसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए, धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह पाप पड़ा हुआ, किसने मुझे सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज के क्रोध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन, निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से, बढ़कर शूद्र भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यश मान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नव जीवन दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्र ये सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है, सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे, हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना उसने महासमर, पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। यह रहे साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घंघोर प्रलय छाने को है, तब उसे
तब उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तरह, जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल करण को तोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं ना चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य, सुन वही हुए लज्जित होते। क्या हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता ना कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी चाहते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। वह यह बीच नदी की धारा है, सूझता ना कूल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्मराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सर्वश्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन के सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव ये शूयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय ना तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता ना छत्र, पुरखों का घर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे दिलचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वह चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने पण से विचरूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पात हाथ करण का मरण है। कृष्ण यही मति मेरी, तीसरी नहीं गति मेरी। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर को अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह कही मैंने, जिस तरु की छाह कही मैंने, उस पर न बार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो है क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसे भी नौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मैं चलता हूँ। यदि चले वज दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको ना कहीं कुछ पाना है, केवल रण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, सम्राट चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझाता हूँ, धन को मैं धूल समझाता हूँ। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देवता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त वैभव। चिंता प्रभुत अत्यल्प हास, कुछ चाक चिक कुछ पल विलास। पर यह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को।
जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाब शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ ना होता है, महलों में गरुड़ ना होता है, कंचन पर कभी ना सोता है। रहता वह कहीं पहाड़ों में, शैलों की पटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप शील। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुंदर कोमल। पर अमृत कलेश का पिए बिना, आताप अंधड़ में जिए बिना। वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावतों में, पीते सो बारी प्राप्तों में। सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका। वही पानी बन छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षी राज। सिर पर ना चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर। सकता ना किसी विधि उसे छोड़। रण के पाटना है मुझको, अहि शाप या अहि पाश काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं इस समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब देर नहीं कीजिए केशव। अब शेर नहीं कीजिए केशव। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत थम जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी ये जन्म कथा ओपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो उसे छिपाए रखिए। वह इसे यदि जान पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य ना कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी उसे ना रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से ना छूट में पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर, हो सिद्ध समर के शीघ्रता। रण में ही अब दर्शन होंगे, शार से चरण स्पर्श क्षण होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधे उतर गया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शत बार धने, पुरुषा ना मित्र कोई अनय। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान।